आर्मी चीफ जनरल मनोज पांडे कहू कि इंडो पेसिफिक माटे भारत नो अभिगम आ क्षेत्र तमाम देशों की प्रादेशिक अखंडता ना सम्मान विवाद ना शांतिपूर्ण उकेल ना उपयोग थी बचवा पर तेमने भार मूक्यो छे। भारत आयोजित 13वीं इंडो पेसिफिक मिलिट्री चीफ कॉन्फ्रेंस का उद्घाटन सत्र में जनरल पांडे समग्र मुद्दे बात करी हती। अंदाजे 35 देशों की सेनाओं प्रतिनिधियों की हाजरी में तेमणे कह्युं कि आपणी सामे महत्वपूर्ण पड़कारो छे પણ આપણે સામૂહિક શાણપણ અને શક્તિ પણ એટલી જ મહત્વની છે। આપણે એ વાતને ઓળખવી જોઈએ કે તમામ દેશોની પદ્ધતિઓ અલગ હોઈ શકે પણ ધ્યેય સ્વતંત્ર ઇન્ડો પેસિફિક એક જ છે। શાંતિ અને સ્થિરતા સુનિશ્ચિત કરવા માટે પ્રદેશના તમામ પક્ષો સાથે રચનાત્મક સંવાદ માટે ભારતની પ્રતિબદ્ધતા અતૂટ અને અડગ રહેશે। ઇન્ડો પેસિફિકના મહત્વ પર ભાર તેમણે મૂક્યો અને કહ્યું કે ઇન્ડો પેસિફિક ક્ષેત્ર માત્ર રાષ્ટ્રોનો સમૂહ નથી પરંતુ તે એકબીજા પર પરસ્પર નિર્ભરતાનું ઉદાહરણ છે। વર્ષ 2024ની લોકસભા ચૂંટણી એકજૂટ થઈને લડવા માટે વિપક્ષી ઇન્ડિયા ગઠબંધનની રચના કરવામાં આવી પરંતુ બેઠકોની વહેંચણીને લઈને કોઈ સહમતિ જોવા મળી રહી નથી। સૂત્રો પાસેથી મળતી માહિતી પ્રમાણે બેઠકોની વહેંચણીનો મુદ્દો 5 રાજ્યોની વિધાનસભા ચૂંટણી પછી જ લેવામાં આવી શકે છે। દિલ્હીના મુખ્યમંત્રી અરવિંદ કેજરીવાલે આપેલા ફોર્મ્યુલા પર પણ કોઈ ચર્ચા નથી થઈ। કેજરીવાલ 30 સપ્ટેમ્બર સુધીમાં બેઠકોની વહેંચણી પર ચર્ચા થાય તેવી ઈચ્છા રાખે છે। વાસ્તવિકતામાં કોંગ્રેસ ગઠબંધનનું નેતૃત્વ કરવા માંગે છે। કોંગ્રેસે પહેલા પણ સંકેત આપ્યો કે તે 5 રાજ્યોમાં વિધાનસભાની ચૂંટણી પછી જ સીટની વહેંચણી અંગે વાત કરશે। દેશના 5 રાજ્યોની ચૂંટણીને લોકસભાની ચૂંટણી પહેલા સેમીફાઇનલ માનવામાં આવી રહી છે। કાવેરી જળ વિવાદ મુદ્દે બેંગલુરુમાં ભાજપના કાર્યકર્તાઓએ રાજ્ય સરકારની નીતિ વિરુદ્ધ વિરોધ પ્રદર્શન કર્યું। આ મુદ્દે હવે કેન્દ્ર અને રાજ્ય સરકાર આમને સામને આવી ગઈ છે। ભાજપ તરફથી આરોપ લગાવાયો કે વર્તમાન રાજ્ય સરકારે કાવેરી જળ વિવાદને ગંભીરતાથી લીધો નથી। પ્રદેશના ખેડૂતોને હાલાકીનો સામનો કરવો પડી રહ્યો છે ત્યારે સરકાર કાવેરીનું પાણી તમિલનાડુ તરફ છોડી દે છે। રાજ્ય સરકાર પોતાની જવાબદારી નિભાવવામાં સદંતર નિષ્ફળ ગઈ છે। ભાજપના નેતા બીએસ યેદિયુરપ્પાએ કહ્યું કે સીએમ સિદ્ધારમૈયા અને શિવકુમારને ખબર હોવી જોઈએ કે તેમણે તમિલનાડુના એજન્ટ જેવું વર્તન ન કરવું જોઈએ। તેમણે વાસ્તવિક હકીકતો સમજવી જોઈએ। પ્રદેશના લગભગ તમામ જળાશયોમાં પીવા માટે પૂરતું પાણી નથી। આ મામલો સુપ્રીમ કોર્ટમાં હોવાથી પીએમ મોદી હસ્તક્ષેપ કરી શકે નહીં। Chief Minister Siddaramaiah and Shiv Kumar, they must know they should not behave like a Tamil Nadu agents. They must realize the actual facts. In almost all the reservoirs, water was not at all sufficient for even drinking purpose. Even then, they are releasing the water. That means they are behaving like a Tamil Nadu agents. You know very well, Prime Minister can't interfere in this. Because it is in the case in the Supreme Court, for that this Prime Minister it's not possible for him to. ભાજપના સાંસદ તેજસ્વી સૂર્યાએ કહ્યું કે કાવેરી જળ વિવાદ મુદ્દો અમારા માટે રાજનીતિ ઉપર છે। કર્ણાટક છેલ્લા 50-60 વર્ષમાં સૌથી ખરાબ દુષ્કાળગ્રસ્ત સ્થિતિનો સામનો કરી રહ્યું છે। બેંગલુરુ અને પ્રદેશના અન્ય 4 જિલ્લા પાણી માટે કાવેરી પર નિર્ભર છે। કોંગ્રેસ પાર્ટી વિપક્ષી ઇન્ડિયા ગઠબંધનના સાથી પક્ષ ડીએમકેને તમિલનાડુમાં લાભ આપવા રાજનીતિ કરી રહી છે। સરકારના આ નિર્ણયના કારણે કર્ણાટકમાં પીવાના પાણીની તંગી છે। કાવેરી વોટર મેનેજમેન્ટ ઓથોરિટીએ કર્ણાટકને 3000 ક્યુસેક પાણી છોડવાનો નિર્દેશ કર્યો જેને પ્રદેશના કૃષિમંત્રી ડીકે શિવકુમારે આવકાર્યો। આ પછી મુખ્યમંત્રી સિદ્ધારમૈયાએ કહ્યું કે અમે આદેશથી નાખુશ છીએ અને અમે સુપ્રીમ કોર્ટમાં અપીલ કરીશું। The Kaveri issue is beyond politics for us. The state has repeatedly failed to impress upon the Kaveri Water Management Authority the grim water situation in Karnataka. The politics that is being done is by the Congress party, which is trying to favor their Indi alliance partner in Tamil Nadu. Yesterday, the Kaveri Water Management Authority directed Karnataka to release 3000 cuseks of water. It was an adverse order in against the state government of Karnataka, but the deputy chief minister goes on record welcoming the judgment. ઉત્તર પ્રદેશના ઉપમુખ્યમંત્રી કેશવ પ્રસાદ મૌર્યએ જણાવ્યું કે મધ્યપ્રદેશ વિધાનસભાની ચૂંટણીમાં ભાજપ ફરીવાર સત્તામાં આવશે। કોંગ્રેસ સામે ભાજપની એકતરફી જીત થશે। ભાજપના ઉમેદવારોના નામ જાહેર થતાં કોંગ્રેસની હાલત ખરાબ થઈ ગઈ છે। મધ્યપ્રદેશમાં
समाजवादी पार्टी नु कोई अस्तित्व नहीं, प्रदेश में राजकीय लड़ाई कांग्रेस अने भाजप वच्चे ज छे। मध्य प्रदेश में वर्षो थी भाजप की जीत थी अने आगामी चूंटणी में पण त्यां कमळ खीलशे। देखिए, मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी शानदार ढंग से 2024 में वापसी कर रही है। 2023 में जो विधानसभा का चुनाव है, इस चुनाव में भाजपा एक तरफा विजय की ओर बढ़ रही है। कांग्रेस की तो हमारे प्रत्याशियों की घोषणा होते ही हालत खराब हो गई है। श्री अखिलेश यादव जी या समाजवादी पार्टी का मध्य प्रदेश में कुछ भी नहीं है। वहाँ जो लड़ाई है वो भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच में है। केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावते कहु कि राजस्थान की गहलोत सरकार वर्तमान समय की सौथी भ्रष्ट सरकार छे। मात्र मिड डे मील में ज नहीं परंतु खाणकाम अने अन्य योजनाओं में पण भ्रष्टाचार छे। देश ना इतिहास में कदाच आवुं पहली बार बन्युं हशे कि सरकार ना योजना भवन कबाट मांथी सोनू मळ्युं। केंद्रीय तपास एजेंसीए ज्यारे आ समग्र मामला की तपास शुरू करी त्यारे सरकारी विभाग मांथी लगभग 16 किलो सोनू मळी आव्युं। राज्य में ज्यारे पण भ्रष्टाचारीओ सामे कार्यवाही थाय छे त्यारे मुख्यमंत्री कहेवा लागे छे कि केंद्रीय तपास एजेंसीओनो दुरुपयोग थाय छे। हाल में एक मामला में दरोडा पाडवामां आव्या त्यारे मंत्रीए लाचारी में कह्युं कि तेओ एकला हाथे लड़ी रह्या छे। हूँ तेमनो दर्द समझी शकू छू। भ्रष्टाचार की आ रमत में बधा साथी हता, परंतु हवे ज्यारे कार्यवाही शुरू थई त्यारे मंत्री एकला पड़ी गया छे। कि वर्तमान की अशोक गहलोत सरकार इस लोकतांत्रिक राजस्थान की सबसे भ्रष्ट सरकार है। केवल मिड डे मील ही नहीं, माइनिंग में जिस तरह का घोटाला हुआ है, जल जीवन मिशन में जिस तरह का घोटाला हुआ है, अभी अन्नपूर्णा किट बांटने में जिस तरह का घोटाला हुआ है, और इसके अतिरिक्त तो जिस महकमे में आप हाथ डालिएगा सभी जगह इसी तरह के हालात हैं। DOIT में हम सब ने देखा, और शायद देश के इतिहास में पहली बार हुआ होगा कि योजना भवन की अलमारी में से सोना निकल रहा था, कैश निकल रहा था। कांग्रेस सांसद इमरान प्रतापगढ़ीए कहु कि गुजरात में भ्रष्टाचार कारण मूलभूत दुर्घटना थाय छे। प्रदेश के ग्रामीण और आदिवासी क्षेत्रों में शिक्षण की पायानी सुविधा उपलब्ध नहीं। गुजरात के शालाओं पर बंद करवामां आवी छे। वडाप्रधान मोदी भाषण में वाइब्रंट गुजरात नो उल्लेख करे छे, परंतु तेनी वास्तविकता कंईक जुदी छे। हूँ पीएम मोदी ने पूछवा मांगु छू कि केटलाक अन्य राज्यों में पण तेमनी सरकार छे, परंतु मध्य प्रदेश ने केम वाइब्रंट बनावी शक्या नहीं। मध्य प्रदेश विधानसभा की चूंटणी में भाजपनी हार थशे अने माटे तेओ केंद्रीय मंत्रीओ अने सांसद सभ्योनी चूंटणी लड़ावानी रणनीति घड़ी रह्या छे। प्रधानमंत्री जी, दरअसल जब वाइब्रेंट गुजरात की बात करते हैं तो गुजरात में दो गुजरात है। एक गुजरात है जिसे हम प्रधानमंत्री जी के भाषणों में सुनते हैं, और एक गुजरात वो गुजरात है जिसे गुजरात जाकर के देखा जाता है। वो एक ऐसा गुजरात है जिसमें मोरबी का हादसा है, करप्शन की वजह से जाने जाती हैं। एक गुजरात वो गुजरात है जहां बेसिक एजुकेशन के लिए आदिवासी और ग्रामीण अंचलों के लोग तरस रहे हैं, बेसिक विद्यालय बंद हो रहे हैं। ये जानकारी विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी सरकार के शिक्षा मंत्री ने दी है। कोलसा उत्पादन मामले श्रेष्ठ कहवाता झारखंड में नवो कोलसा भंडार मिली आयो। जो बधु बराबर हे तो टूंक समय में खाण में कोलसा उत्पादन कराशे। रामगढ़ जिला में आवेल CCL रजरप्पा विस्तार में नवी कोलसा खाण मिली आई। CMPDI द्वारा रजरप्पा क्षेत्र विविध भागों में ड्रिलिंग की कामगिरी करती हो तरह ड्रिलिंग दरमियान पुष्क कोलसा भंडार मिली आता झारखंड ने नव वरदान मूल। CCL रजरप्पा क्षेत्र जनरल मैनेजर और सत्तावार अधिकारी PN यादव द्वारा नवी कोलसा की खाण मिली होवानी पुष्टि करी हती अने कह्युं कि नवी कोलसा की खाण मळ्या बाद आगामी 3-5 वर्ष सुधी कोलसा उत्पादन सुनिश्चित थई जशे। भारतीय अवकाश संशोधन संस्था ईसरो एक एवी कामगिरी हाथ धरी छे जेना कारणे चीन अने पाकिस्तानी उंगूड़ी जशे। ईसरो चंद्रयान 3 अने आदित्य L1 सफल लॉन्चिंग बाद हवे पोतानी रीजनल नेविगेशन सेटेलाइट सीस्टम की रेन्ज वधारवा पर काम करी रही छे। IRNSS की रेन्ज हाल 1500 किलोमीटर छे, जे वधारीने 3000 किलोमीटर करवा पर झड़पी कामगिरी कराई रही छे। आ कामगिरी सफलतापूर्वक पूर्ण थया बाद चीन अने पाकिस्तान माटे व्यूहात्मक रीते महत्वपूर्ण घणा शहरो भारतीय सेटेलाइटनी रडार में हशे। वैज्ञानिक अने औद्योगिक संशोधन परिषदना स्थापना दिवस निमित्ते योजायेला एक कार्यक्रम में ईसरोना वडा S. सोमनाथी हाजरी आपी हती, ज्यां तेमणे ईसरोनी प्लानिंग पर महत्वनुं प्रेजेंटेशन आपी एजेंसीनुं कई बाबत पर ध्यान केन्द्रित छे ते अंगे कह्युं।
आ प्रेजेंटेशन में तेमणे रीजनल नेविगेशन सेटेलाइट सीस्टम की चर्चा करता कहूं कि आ सीस्टम की रेन्ज बमणी करने प्रयास करायो छे। उत्तर प्रदेश मथुरा रेलवे जंक्शन पर ट्रेन ने अकस्मात नड़ियो। आ ट्रेन अचानक पाटापट्टी प्लेटफॉर्म पर चढ़ी गई। सदभाग्ये जारे दुर्घटना थी त्यारे ट्रेन संपूर्णपणे खाली थी। अकस्मात बाद रेलवे स्टेशन पर अफरातफरी माहौल सर्जायो। लोग डरना मारे अहीं तहीं भागवा लाग्या, जो कि दुर्घटना में कोई जानहानि थी नहीं। आ ट्रेन अचानक पाटापट्टी उतरीने प्लेटफॉर्म पर केवी रीते आवी तेनी तपास कराशे। ईएमयू ट्रेन शकुर बस्ती थी मथुरा जंक्शन पर पहुंची त्यारे आ दुर्घटना थी। दुर्घटना पगले प्लेटफॉर्मनो केटलो हिस्सो तूटी गयो। देख तो रहे हैं कि काम चल रहा है ये जी। और इसके बाद जो है तो आपके पीछे जो है एक्सीडेंट एआरटी खड़ी हुई है, उसको यहाँ पर ले आएंगे और वो काम जो है 2 से 3 घंटे में कंप्लीट हो जाएगा। नहीं कोई बाधित नहीं है। ट्रैक तो कोई बाधित ही नहीं हुआ है, रात से भी नहीं हुआ है। स्मूथ मूवमेंट अप डाउन में हो रहा है, कोई ऐसी चीज़ सिचुएशन नहीं। हादसे की वजह तो अभी तो जाँच का विषय है, जाँच चल रही है और जाँची के बाद डिसाइड किया जा सकता है कि क्या है। एर इंडिया की फ्लाइट क्रू सभ्य टूंक समय में नवा लुक में जवाब। एर इंडिया क्रू मेंबर यूनिफॉर्म में मोटो फेरफार करते तमाम स्टाफ ने नवा यूनिफॉर्म आप जो कि अत्यारुधी फ्लाइट एटेंडेंट साड़ी में जवाता था, तरह हम मती महित अनुसार महिलाओं चूड़ीदार डिजाइन करेल यूनिफॉर्म पसंद कर। पुरुष परिचारकों सूट में जवासे। एर इंडिया नव यूनिफॉर्म फेशन डिजाइनर मनीष मल्होत्राए डिजाइन कर। एर इंडिया में अंदाजे 6 दायका पछी यूनिफॉर्म में मोटो फेरफार करते। एरलाइन्स ने नवा यूनिफॉर्म ने लईने अनेक विकल्पों आप्या, जेमां पहेरवा माटे तैयार साड़ीनो पण समावेश हतो। अयोध्या राम मंदिर निर्माण समिति प्रमुख नृपेन्द्र मिश्रा राम मंदिर उद्घाटन ने लेने मोटो निवेदन आप्यु। भक्तो आवता वर्षे 26 जानुआरी पहला भगवान राम की 12 स्वरूप प्रतिमा दर्शन कर सकते। मंदिर निर्माण प्रथम तबक्का काम डिसेम्बर 2023 सुधी पूरु थशे। ग्राउंड फ्लोर पर 5 भव्य मंडप स्थापित कराशे। आ साथ ही भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा कराशे। जो मंदिर ने 12 कलाक माटे खुल्लो मुकवामां आवशे तो लगभग 75,000 श्रद्धालु भगवान रामलला की प्रतिमा दर्शन कर सकते। Pilgrims would be able to have the glimpse of Lord Ram in his child form definitely before 26th of January 2024. So it goes to the credit of the entire system, particularly judicial.